नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम त्रिभुवन कीर्ति रस के बारे में चर्चा करेंगे। यह उष्णवीर्य और ज्वरों का नाश करने वाली है। त्रिभुवन कीर्ति रस के सेवन से सभी तरह के कैसे भी बुखार हो, विशेषतः वात तथा कफ ज्वरों के लिए अच्छी दवा है। यह तो बात के सभी विकारों में इसका प्रयोग हो सकता है, लेकिन बुखार उतारने के लिए इसका ज्यादा उपयोग होता है। बढ़े हुए तापमान को कम करके हृदय और नाड़ी की तेजी को कम करता है और पसीना लाकर बुखार को उतार देता है। पित्त प्रधान प्रकृति वालों को इसकी ज्यादा मात्रा नहीं देना चाहिए। अत्यंत आवश्यकता होने पर किसी सौम्य एवं हृदय को ताकत देने वाली प्रवाल पिष्टी, अभ्रक भस्म, माक्षिक भस्म जैसी सौम्य दवा के साथ मिलाकर इसका सेवन करना चाहिए। शरीर में संचित विकार को भी यह निकाल देती है। त्रिभुवन कीर्ति रस में शुद्ध बचनाक पड़ा है, अतः इसका प्रभाव नाड़ी पर बहुत शीघ्र पड़ता है। नाड़ी की गति जो बिल्कुल क्षीण हालत में होती है, इसका उपयोग सावधानी से करना चाहिए। बचनाक के इस प्रभाव को नष्ट करने के लिए शुद्ध हिंगुल, त्रिकुटा, पीपला मूल तथा तुलसी, स्वर शादी का भी सम्मिश्रण इसमें किया जाता है। फिर भी बचनाक की उग्रता कुछ न कुछ मौलिक रूप में रहती ही है। इस रसायन का प्रभाव हृदय, मूत्रपिंड, त्वचा आदि पर होता हुआ स्वेद वाहिनी ग्रंथियां जागृत होकर बहुत शीघ्र भीतर से बाहर पसीना निकाल देती हैं। शरीर में जल भाग की वृद्धि होकर पेशाब की मात्रा बढ़ जाती है। ये सभी कार्य इस रसायन के उपयोग से ठीक हो जाते हैं। नए बुखार में लंघन उपवास कराकर आम दोष पच जाने पर इस रसायन का उपयोग होता है। नवीन ज्वर में यानी कि नए बुखारों में उपवास कराकर आम दोष पच जाने पर इस रसायन का उपयोग होता है। इस ज्वर में उपद्रवों में से यथा नाड़ी की गति कभी तेज हो जाती है, कभी किंतु नाड़ी बलवती बनी रहती है। सिर में दर्द होना, शरीर कांपने लगना, सर्दी विशेष होने से छींक ज्यादा आना, पीठ और छाती में दर्द होना, यह दर्द चलने पर ज्यादा मालूम होना, गर्म पदार्थ खाने की इच्छा, मुंह का स्वाद बिगड़ जाना, सूखी खांसी होना, गले में दर्द, कंठ की ग्रंथि, उपजीवा टॉन्सिल्स बढ़ जाने से बोलने और पानी पीने तक में भी दर्द होना, शरीर के जोड़ों में विशेष दर्द होना आदि कोई भी उपद्रव होने पर त्रिभुवन कीर्ति रस के उपयोग से अच्छा लाभ होता है। कफ प्रधान ज्वर में ज्वर का वेग कम हो, शरीर में आलस्य, चलने फिरने की इच्छा न होना, नींद ज्यादा आना, थोड़ी थोड़ी पीड़ा समूचे शरीर में हो, नाक और मुंह से पतला कफ निकलना, हाथ पांव में ऐंठन, गर्दन में दर्द लक्षण इत्यादि होने पर यह रसायन गोदंती भस्म के साथ सेवन से यह काफी विकृति कफ की दूर कर देती है और विकृत कफ दूर हो जाता है और कफ विकार से उत्पन्न सभी प्रकार के उपद्रव भी शांत हो जाते हैं। न्यूमोनिया में इस रसायन के साथ अभ्रक भस्म, सरंग भस्म और चंद्रामृत रस मिलाकर देने से बहुत लाभ होता है। आंतरिक यानी अंदरूनी सन्निपात में पित्त प्रदान होने पर यदि इस रस का उपयोग करना हो तो किसी सौम्य औषधि जैसे प्रवाल चंद्रपुटी, गिलोय का सत आदि के साथ करना चाहिए। इससे पित्त की तीक्ष्णता बहुत जल्दी शांत हो जाती है। इन्फ्लुएंजा में यदि पैतृक लक्षण दाह, घबराना आदि ना हो, सिर्फ कफ के लक्षण यथा शरीर में जैसे थोड़ा थोड़ा दर्द होना, हाथ पैरों की उंगलियों के जोड़ों में दर्द होना, पहले जुकाम होकर कफ सूख गया हो और सूखी खांसी हो, गले में यानी कंठ में दर्द हो तथा इस खांसी के कारण फुफ्फुस के आसपास में सूखापन आ गया हो, तो त्रिभुवन कीर्ति रस को शुद्ध टंकण और अपामार्ग क्षार के साथ शहद में मिलाकर उपयोग करने से अच्छा लाभ होता है। छोटी माता चेचक में सभी फुंसियां एक बार में ही नहीं निकल जाती हैं, अतः यह बहुत कष्टदायी होती है, क्योंकि
की जो जहरीली गैस अंदर से अनेक प्रकार की व्याधियां उत्पन्न कर देती है। इसमें रोगी को साधारणतया आंखों से पानी निकलना, सर्दी मालूम होना, बुखार, मुंह पर लाल लाल दाने उगाना, बेचैन रहना आदि उपद्रव हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में इस रोग की जहरीली गैस को अंदर से निकालने और कफ दोष को शांत करने के लिए त्रिभुवन कीर्ति रस का उपयोग 10 मूल क्वाथ या लौंग के पानी से करना अच्छा है। इस रसायन में हिंगुल कीटाणु और कफ दोष नाशक तथा पतले कफ को गाढ़ा कर शोथ कम करने वाला यानी सूखा कम करने वाला है। बचनाग, ज्वरग्न, पसीना लाने वाला और शोथ नाशक है। पीपल और पीपला मूल उत्तेजक हैं, पाचक और भूख बढ़ाने वाले हैं। सौंठ स्वेद यानी पसीना लाने वाली है, ज्वर नाशक और अग्निदीपक है। तुलसी पसीना लाने वाली और उत्तेजक है। धतूरा, इसका रस वेदना यानी दर्द का नाश करता है। शोथ यानी कि ज्वर नाशक तथा पसीना लाने वाला है। सुहागा कफ नाशक है, कफ को पतला करने वाला है तथा आंतों से विषाक्त यानी जहरीली गैस को बाहर निकालने वाला है। त्रिभुवन कीर्ति रस शुद्ध हिंगुल, शुद्ध बचनाग, सौंठ, पीपल, काली मिर्च, सुहागे की खील, पीपला मूल, तुलसी, अदरक, धतूरे के रस के साथ इसका मिश्रण करके यह गोलियां निर्मित की जाती हैं। त्रिभुवन कीर्ति रस, इसकी एक एक गोली दिन में 3-4 बार अदरक का रस या शहद या तुलसी या बेल पत्र का फांट के साथ अथवा किसी भी जो बुखार का नाश करने वाले क्वाथ के साथ उपयोग करने से अत्यंत लाभ होता है। त्रिभुवन कीर्ति रस कई प्रतिष्ठित आयुर्वेदिक कंपनियों द्वारा निर्मित किया जाता है, जो कि आप अपने नजदीकी मेडिकल स्टोर्स अथवा ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।